संजीव पढ़ने में अच्छे हैं। आपकी जान का कॉल आया है। संजीव पढ़ने में आया है। संजीव पढ़ने में अच्छे हैं। आपकी जान का कॉल आया है। संजीव पढ़ने में। हेलो संजीव जी, कैसे हैं? स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज की जो वीडियो है हमने संजीव नाम के लिए डेडिकेटेड करी है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे संजीव जी की रिंगटोन को डाउनलोड कैसे कर सकते हैं और अपने मोबाइल में लगा सकते हैं। सिंपल तरीका होगा रिंगटोन को डाउनलोड करके, जिसको आप डाउनलोड भी करेंगे और लगाएंगे भी अपने मोबाइल में बहुत आसान तरीके से। जैसे जो रिंगटोन होती है वो होती है संजीव नाम की। संजीव आपका फ़ोन आ रहा है, कॉल कर रहा है, कोई याद कर रहा है, और ये जो काम है ये आगे ज़रूर से ज़रूर करें, तभी रिंगटोन डाउनलोड हो पाएगी, अदरवाइज़ नहीं हो पाएगी। वीडियो देखने से पहले एक ज़रूरी सूचना, वीडियो के नीचे इस तरह का एक अंगूठे का निशान होगा, तो इसको एक बार टच कर लीजिए तो ऐसे काला हो जाएगा। उसके बाद में इस साइड आपको ये सब्सक्राइब का बटन दिखेगा काला, तो इस पर भी टच कर देना। उसके बाद में आपको फिर से इसी पे क्लिक करना, जो घंटी दिख रही है ना, इस पर क्लिक करके आप ऑप्शन दिखेगा आपको ये ALL आल, तो इस पर भी क्लिक कर देना। तो इतना करने के बाद आप हमसे जुड़ जाएंगे और आगे भी इसी तरह की। संजीव नाम के जो लोग होते हैं बहुत अच्छे होते हैं। इसकी स्पेलिंग होती है SANJEEV संजीव। तो ठीक है, तो ये की स्पेलिंग हो गई। AS4 मान लीजिए स्पैरो, और A4 एप्पल, J4 जग, और E4 एलिफेंट, और V4 वैन। ठीक है, तो इस तरह से हो गया। बाकी संजीव नाम का मतलब रिंगटोन पूरी बताई जाएगी, लास्ट तक देखते रहें। हेलो, कैसे हो? आज की वीडियो में हम बताएंगे आपको संजीव जी के नाम की रिंगटोन को डाउनलोड एक्चुअली में करते कैसे हैं और लगाते कैसे अपने मोबाइल में। तो उसके लिए यहाँ पर हम क्या करते हैं, क्रोम का उपयोग करते हैं, और क्रोम ब्राउज़र में जाने के बाद में यहाँ पर न्यू टैब को ओपन करते हैं और यहाँ पर लिखते हैं संजीव, क्योंकि हमें रिंगटोन डाउनलोड करना है संजीव जी के नाम की। संजीव नेम रिंगटोन सर्च करना है, उसके बाद में गो कर देना है। ठीक है, इतना करने के बाद में रिंगटोन आ जाएगी। लेकिन आपको एक चीज़ और बता दूं, यहाँ पे कोड और डाल सकते हैं FACZVSZWQ। ठीक है, इस तरह से सर्च कर देना है।